أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون یہ قرآن مجید کا دوسرا پارہ ہے اور سورہ بقرہ کی دو آیات ہیں۔ اس سے پہلے ہم سب جانتے ہیں کہ اس سے دو آیات پہلے روزے کے احکامات شروع ہوئے تھے، اور یہاں یہ بھی بات یاد رکھیں کہ قرآن مجید میں جیسے نماز کا تذکرہ الگ الگ آیا ہے کہ ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، کہیں فرمایا اقیم الصلاۃ، نماز قائم کرو، دوسری عبادتوں کو الگ الگ ذکر کیا گیا ہے، مگر روزہ واحد تنے تنہا ایک ایسی عبادت ہے جس کا ذکر صرف اسی رکوع کی چھ آیات میں ہے، اور آپ کو یہ تذکرہ کہیں اور قرآن مجید میں نہیں ملے گا، اور بالکل صاف صاف ایک ایک چیز کو واضح کر کے اللہ تبارک و تعالی کی جانب سے بیان کیا گیا ہے، اور روزے کے تمام احکامات ان آیات کے اندر، جو کہ سورہ بقرہ کا رکوع نمبر 23 ہے اور چھٹے پارے کا دوسرے پارے کا رکوع نمبر 7 ہے، اس میں تمام تفصیلات روزے کی آ گئی ہیں۔ پچھلے درس قرآن میں جو دو آیات ہمارے سامنے آئی تھیں ان میں یوں کہا گیا تھا کہ سنو، ہم نے تم پر روزے فرض کر دیے جیسا کہ تم سے پہلوں پر کیے، اور یہ بات اس لیے کہی گئی تھی مسلمانوں سے تاکہ مسلمانوں کو یہ بات ذرا مشکل نہ لگے کہ بھئی یہ کون سی بات ہوئی، ہمیں صبح سے شام تک بھوکے رہنے کو کہہ دیا گیا۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے ساتھ میں فرمایا تم پہلی امت نہیں ہو جس پر ہم نے یہ عبادت فرض کی ہے، تم سے پہلوں پر بھی فرض رہی۔ ہاں اس وقت یہ بات ہمارے درمیان میں آئی تھی کہ وہاں روزے کے احکامات میں تبدیلیاں تھیں، سحری کا وقت الگ تھا، قضا کا حکم الگ تھا کہ اگر روزہ چھوٹ جائے تو کیا کرنا ہوگا۔ بہرحال اس کے بعد یوں فرمایا گیا تھا کہ ایام معدودات، گھبرانے کی بات نہیں ہے، چند دن تو ہیں، یعنی رمضان کے 29 یا 30 دن ہوتے ہیں، اتنے ہی دن تو ہیں۔ اس میں بھی یوں فرمایا کہ ہم آپ کو چھوٹ دے رہے ہیں، رخصت دے رہے ہیں کہ اگر بیمار ہو اور ماہر ڈاکٹر یہ کہہ دے کہ روزہ رکھنے کی بنیاد پر مرض بڑھ جائے گا یا تکلیف میں شدت ہوگی تو بھی روزہ چھوڑ کر بعد میں قضا کرنے کی اجازت ہے، اور اگر تم شرعی مسافر ہو، شرعی مسافر کا مطلب 48 میل سے زیادہ کا سفر تم نے کر لیا ہے، جو فقہا نے ایک مقدار طے کی ہے، تم اتنے اس سے زیادہ تم نے اتنا ہے، اس سے زیادہ سفر کر لیا، تب بھی ہم آپ کو رخصت دے رہے ہیں کہ آپ روزہ چھوڑ دیں، بعد میں قضا کر لیں۔ تو اللہ فرماتے ہیں کہ چند دن ہیں، اس میں بھی ہم چھوٹ دے رہے ہیں۔ سابقہ ہفتے یہ بات آئی تھی، اور خاص طور پر ایک بات کا ذکر آیا تھا کہ جب شروع شروع میں روزے فرض ہوئے تو حکم یہ تھا کہ رمضان کا مہینہ آیا، اب ایک آدھا
आदमी नौजवान भी है, जिस्म में ताकत भी है, मगर दिल नहीं चाहता कि रोज़ा रखूँ, तो उस वक्त ये रुख्सत थी, ये छूट और मोहलत दी गई थी कि चलो ठीक है, तुम्हारी तबीयत रोज़े के लिए नहीं कर रही है तो तुम रोज़ा छोड़ सकते हो, मगर तुम्हें फ़दिया देना होगा और फ़दिया एक ये मिस्कीन आदमी का खाना होगा। ये पहला हुक्म था। अब जो आज की आयतें हैं उनको आप सुनें और उनको सामने रखें। फरमाया नंबर एक तो बात यह है कि शहरु रमज़ान कि जो हमने पहले कहा अय्याम मादूदा, गिने चुने चंद दिन, उनसे मुराद क्या है? रमज़ान का महीना। गिने चुने चंद दिन का मतलब रमज़ान का महीना, उसी में आपको रोज़े रखने। अब बीच में जब बात आई तो अल्लाह तबारक व तआला ने रमज़ान के महीने का तारुफ फरमा दिया। फरमाया क्या है? अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल क़ुरआन कि ये क़ुरान जो है, ये किताब मुक़द्दस, ये इसी महीने यानी रमज़ानुल मुबारक में नाजिल हुई। कैसे? दुनिया में नहीं बल्कि लोहे महफूज, वो तख्ती जिस पर अल्लाह ने क़वानीन लिख रखे हैं, वहाँ से ये किताब आसमान दुनिया पर रमज़ान के महीने की सिर्फ़ एक रात शब क़द्र में नाजिल हुई। हाँ, इसमें इख्तिलाफ़ है कि शब क़द्र कौन सी रात में होगी। न ये है कि 21 में, 22 में, 23 में। हज़रत हसन रदी अल्लाह अन्हु की रिवायत है कि 24वीं जो रात रमज़ान की होती है वो शब क़द्र है, क्योंकि उसी में क़ुरान नाजिल हुआ। हालांकि क़ुरान ने इस बहस को भी ख़त्म कर दिया। क्या फ़रमाया सूरे क़द्र में? इन्ना अन्ज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र, हमने इसको शब क़द्र लैलतुल क़द्र में नाजिल किया। और फिर क़ुरान ख़ुद सवाल करता है और उसका ख़ुद जवाब देता है कि वमा अदरा कमा लैलतुल क़द्र, जानते भी हो लैलतुल क़द्र क्या है? खैरुम मिन अल्फी शहर, हज़ार महीनों से बेहतर है वो रात। न क़ुरान की किसी आयत में, न अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की किसी हदीस के किसी लफ्ज़ से मालूम होता है कि शब क़द्र किस रात में होती है। और वो हदीस मशहूर है जो आपने सुनी होगी कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम अपने हुजरे मुबारका से बाहर तशरीफ़ लाए तो चंद सहाबा में किसी बात पर बहस हो रही थी, या आप उसको यूं भी कह लें कि हल्का फुल्का झगड़ा भी था। तो अल्लाह के नबी बाहर आए तो फरमाया तुम क्या कर रहे थे, किस बात पर बहस कर रहे थे? सहाबा कराम ने जवाब दिया तो अल्लाह के नबी ने फरमाया तुम्हारे इस अमल की बुनियाद पर मैं तुम्हें ये बतलाने आया था कि शब क़द्र रमज़ान की आखिर रातों में से किस रात में होगी, वो मुझे भुला दिया गया, उसकी तायीन उठा ली गई। अब उसका एक सबसे बड़ा फ़ायदा ये भी है कि अगर मालूम होता कि 21 में, 25 में, 27 में, 29 में, 26 में या 24 में किसी रात में है तो उसके अलावा रातों में कोई इबादत भी ना करता, एक ही रात को तमाम इबादतें कर ली जाती। ये भी अल्लाह की इसमें हिकमत है कि मुबहम है, मालूम नहीं है, तो पूरी उम्मत रमज़ान के आखिर आशरे में लगी रहती है कि किसी तरह मेरी ये इबादत शब क़द्र में शामिल हो जाए। तो बहरहाल ये क़ुरान मजीद शब क़द्र की रात शब क़द्र में ही रमज़ान के महीने में लोहे महफूज से आसमान दुनिया पर आया, लेकिन आसमान दुनिया से अल्लाह के नबी के क़ल्ब अतहर पर 23 साल में नाजिल हुआ। एक दो दिन नहीं, 20 पर 3 साल, एक लंबी मुद्दत। कैसे? जैसे ज़रूरत पड़ती रही। जब अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम मक्का मुकर्रमा में थे तो अहकामात नाजिल नहीं हुए, तुम पर ज़कात फ़र्ज़, तुम पर रोज़ा फ़र्ज़, तुम पर हज फ़र्ज़, तुम ये करो, तुम कुछ नहीं, सिर्फ एक तरह की आयात नाजिल होती थी। क्या? अल्लाह एक है। सूरे अनआम मक्का मुकर्रमा में नाजिल हुई, आप उठा करके देखें, सिर्फ तौहीद के अहकामात, मिसाल पर मिसालें कि अल्लाह को एक मानो, अल्लाह को एक मानो, अल्लाह को एक मानो, उसके साथ शरीक मत करो, उसका इनकार मत करो। मक्का मुकर्रमा में जितनी मक्की सूरतें उसमें ख़ास तौर पर एक ही उनवान टॉपिक रहता है, वो क्या? अल्लाह की वहदानियत का बयान कि अल्लाह एक है। लेकिन मदीने मुनव्वरा में जब अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम आए तो अहकामात की भरमार है
किससे मुआहदा करना है, वादा कैसे निभाना है, झूठ बोलने के अहकाम के इसके ऊपर क्या गुना, इसका गुनाह कितना है, सच का बदला कितना अच्छा है, तमाम तरह के अहकाम मदीने मुनव्वरा में नाजिल हुए। तो ज़रूरत के एतबार से जैसे ज़रूरत पड़ती रही ऐसे ही अहकाम नाजिल किए गए। मदीने मक्का मुकर्रमा में सहाबा इकराम अल्लाह के नबी से पूछते हैं, अल्लाह के नबी क्या हम हक पर नहीं हैं? अल्लाह के नबी फरमाते हक पर हैं। तो अल्लाह के हजरत उमर जब ईमान लेकर आए तो अल्लाह के नबी से कहते थे, अल्लाह के नबी इजाज़त दें ये हमें मारते हैं, हम जवाब तो दें। अल्लाह के नबी के ऊपर आयत क्या नाजिल हुई, फसबिर कमा सबर उलुल अज़्म मिनर रुसुल वला तस्ताजिल लहुम, सबर करना है, कोई जवाब नहीं देना। लेकिन जब मदीने मुनव्वरा में आ गए तो 17वें पारे में आयत है, वहाँ क्या कहा गया, उदीन लिल्लज़ीन युकातलून बिअन्नहुम ज़ुलिमू, कि इजाज़त दी जाती है उन लोगों को जंग करने की, लड़ाई करने की, जिहाद की, कि जिनके ऊपर जुल्म किया गया। तो ज़रूरत के एतबार से अहकामात आसमान दुनिया से अल्लाह के नबी के कल्ब अतहर पर नाजिल होते रहे। हाँ, जो शब कदर में कुरान नाजिल हुआ वो एक रात में लोह महफूज से आसमान दुनिया पर। अब ये कुरान है क्या, इसकी हल्की सी झलक, खुद अपने बारे में कुरान कहता है हुदल लिन्नास, एक ऐसी किताब जो लोगों को सीधा रास्ता बतलाती है, जो लोगों को राह हिदायत पर डालती है कि ये सीधा रास्ता है। जैसे कुरान मजीद ने दूसरी जगह एक जगह यूं कहा, इन हादल कुरान यहदी लिल्लती ही अक्वम, ये कुरान तो वो है जो वो रास्ता बताता है जो बिल्कुल सीधा है। उसके बाद दूसरी सिफत, इसकी दूसरी क्वालिटी बयान की गई, उबयनातिम मिनल हुदा, और उसके अंदर वाज़ह बड़े साफ साफ हिदायत की बातें हैं। वल फुरकान, और ये वो किताब है जो हक और बातिल में, सच और झूठ में फ़र्क करती है, सही क्या है, गलत क्या है, सच क्या है, झूठ क्या है, फ़र्क करती। ऐसी किताब इस महीने के अंदर नाजिल हुई जिसके रोज़े तुम पर फ़र्ज किए गए। ये बात क्यों कही गई, इसलिए ताकि ईमान वालों के जहन में रमज़ान की अहमियत बैठ जाए, वो समझें कि किस महीने के रोज़े तुम पर फ़र्ज किए। कोई मामूली महीना नहीं है, अरे ऐसा महीना जिसमें ऐसी किताब नाजिल हुई जो पूरी दुनिया के लिए हिदायत का सामान है। अब इसके बाद अहकामात बयान किए जाते हैं, फरमाया फमन शहीद मिनकुम अश्शहर फलियसुम, पहले क्या हुक्म आया था कि जिसको रमज़ान का महीना मिले रोज़ा रखना फ़र्ज़ है मगर दिल नहीं चाहता तो फ़िदिया दे दो, लेकिन बाद में यह आयत उतरी और पहले वाला हुक्म मनसूख हो गया, ख़त्म हो गया। अब नहीं है कि मेरा दिल नहीं चाहता तो चलो मैं फ़िदिया, नहीं, रखना ही होगा, छोड़ ही नहीं सकते जानबूझकर। हाँ, छोड़ने की कुछ शक्लें हैं, कुछ वजूहात हैं जिनकी बुनियाद पर रमज़ान का रोज़ा छोड़ा जा सकता है। क्या फरमाया, फमन शहीद मिनकुम अश्शहर फलियसुम, तुम में से जो भी रमज़ान के महीने में हाजिर हो तो रोज़ा रखना होगा, फलियसुम। अब आगे बयान किया गया कि किन सूरतों में रोज़ा नहीं रखना है, वमन कान मरीज़न, बीमार हैं। अब बीमारी भी साबिका दर्स में बात आई थी, ऐसी ना हो कान में दर्द हुआ तो नहीं रोज़ा छोड़ देंगे, पाँव ज़रा दुख रहा है तकलीफ़ में रोज़ा छोड़ देंगे, हाथ में तकलीफ़ तो रोज़ा छोड़ देंगे, नहीं। फरमाया बीमारी ऐसी हो कि रोज़ा रखने के बाद उसके बढ़ने का अंदेशा हो, खौफ हो, डर हो, जान का ख़तरा हो, रोज़ा छोड़ा जा सकता है। ज़रा नाक में छींक आई, सर्दी हुई तो रोज़ा छोड़ देंगे, नहीं। वमन काना मरीज़न, शरई एतबार से आप बीमार हैं तो रोज़ा छोड़ने की इजाज़त है। वाला सफ़रिन, या आप सफ़र में, सफ़र भी ऐसा नहीं किसी करिए को गए 10 या 15 किलोमीटर का मसला नहीं, थकान हो गई रोज़ा छोड़ देंगे, या उससे पहले ही तय करके रख लें कल तो कहीं जाना है रोज़ा रखना नहीं होगा, तो पहले ये देखा जाएगा कि जहां मैं या आप जा रहे हैं क्या वो शरीयत के एतबार से शरई सफ़र भी है या नहीं।
अब अपना खुद तय कर लिया कि रोज़ा छोड़ देंगे, मुनासिब नहीं है। बल्कि उलमा ने 48 मील आप इसको किलोमीटर में कन्वर्ट कर लें, तब्दील कर लें, तो आपको मालूम हो जाएगा कि कितना कितने किलोमीटर तक के बाद इजाज़त है कि रोज़ा छोड़ा जा सकता है। हाँ, यहाँ एक बात याद रखने की है, बाज़ लोगों की आदत ये होती है और वो मतलब ये एक बोलने का और अर्ज़ करने का मकसद ये है कि वो 100, 200, 300 किलोमीटर का सफ़र करते हैं मगर फिर भी रोज़ा रखते हैं। ये सही नहीं है, ये कुफरान नेमत है, ये अल्लाह की नाशुक्री है। क्यों भाई? आपका रब तो आपको रुख्सत दे रहा है, छूट दे रहा है कि अब आप सफ़र में हैं, आपका सफ़र लंबा है तो मत रखो रोज़ा, रमज़ान के बाद रख लो। लेकिन कुछ लोग उसके बावजूद भी अपनी तबीयत पर, अपने जिस्म पर जो ये बोझ डालते हैं, ये मुनासिब नहीं। ये भी अल्लाह की नेमतों की नाशुक्री है। जब वहाँ से इजाज़त दी गई तो आप छोड़ दें, और कहा वली तुकमिलुल इद्दता, बाद में जितने दिन के रोज़े आपने छोड़े उनको गिन लें, बाद में आप उसकी कज़ा कर लें, और कज़ा करना छोड़ने के बाद वाजिब है। फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उखर, मरीज़ या मुसाफिर, ये दोनों रोज़ा छोड़ दें तो बाद में दूसरे दिनों के रोज़े, यानी दूसरे दिन, दूसरे ईद के बाद, ईदुल फितर के बाद, उन दिनों के रोज़े रख लें। लगातार भी रख सकते हैं, बीच में छोड़कर भी रख सकते हैं। उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि सुनो, युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्र, हमने आपको दो चीज़ों में रुख्सत दी, बीमारी, सफ़र। ये इसलिए दी है कि हम दीन को और दीन के अहकामात को आपके लिए मुश्किल बनाना नहीं चाहते। युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्र, ईमान वालों के लिए अल्लाह आसानियाँ चाहता है, आसानियाँ। वला युरीदु बिकुमुल उस्र, और फरमाया वो मौला, वो अल्लाह मुश्किलात नहीं चाहता। रोज़ा फ़र्ज कर दिया, बीमार हो तो भी रखना होगा, मुसाफिर हो तो भी रखना होगा, नहीं, हमने छूट इसलिए दी है ताकि तुम्हारे लिए आसानियाँ हो। अब जब ये आयत आई तो आप इसको सामने रखें, मैं आम सफ़र में हूँ फिर भी ये इरादा करें नहीं लंबा सफ़र भी रोज़ा रखूँगा, तो जाहिर है कि हम खुद अपने लिए मुश्किलात पैदा कर रहे हैं। और फरमाया वली तुकमिलुल इद्दा, ज़रा याद से, ध्यान से जिन दिनों के रोज़े तुमने छोड़े उनको गिन लेना, उसके बाद उनको मुकम्मल कर लेना। क्यों? वली तुकब्बिरुल्लाह, ताकि तुम अल्लाह की बड़ाई बयान करो। किस पर? अलामा हदाकुम, जो उसने तुम्हें हिदायत दी है। वलअल्लकुम तशकुरून, ताकि शुक्र अदा कर सको। किस लिए? इसलिए कि उस अल्लाह ने नंबर एक तो तुम्हारे ऊपर इनाम ये किया कि रोज़ा छोड़ने की इजाज़त दी सफ़र और मर्ज़ की हालत में, उसके ऊपर से दूसरा इनाम ये किया कि चलो ठीक है, मजबूरी में तुम्हारा रोज़ा छूट गया, फिर भी तुम इस रोज़ा को रख कर के सवाब हासिल कर सकते हो। वरना हुक्म ये भी हो सकता था कि अब तो छूट गया तो छूट गया, अब कहाँ कज़ा होगी। दूसरा इनाम ये किया कि चलो छूट गया है, कज़ा कर लो, सवाब मिल जाएगा तुम्हें। अब इस आयत के ज़रिए से चंद चीज़ें मालूम हुई। नंबर एक तो बात यह है कि रोज़े की फ़र्ज़ियत के लिए उस हालत में रमज़ान के महीने में होना ज़रूरी है जिस हालत में रोज़ा फ़र्ज़ हो। क्या? नंबर एक तो मुसलमान होना ज़रूरी है, कोई काफिर हो तो रोज़ा क्यों फ़र्ज़ होगा। और दूसरा, अक्लमंद होना ज़रूरी है, पागल ना हो। हाँ, पागल के सिलसिले में बालिग होना ज़रूरी है, नाबालिग ना हो। अगर कोई काफिर है, 15 रमज़ान गुजर गए, 16 रमज़ान से ईमान लेकर वो आए, अल्लाह ने ईमान की तौफीक दी, तो उन पर पिछले 15 की कज़ा वाजिब ने। क्यों? इसलिए कि वो तो इस्लाम और ईमान से बाहर थे, रोज़ा फ़र्ज ही नहीं हो सकता। हाँ, यहाँ पर पागल, अगर कोई मुसलमान दीवाना है, पागल है, दिमागी तवाज़ुन सही नहीं है, होश आ जाए, तो मसला ये है चूँकि पहले भी मुसलमान थे, जब भी होश आया, जितने रोज़े पहले गुजर चुके हैं उन तमाम की कज़ा करना वाजिब होगी। बालिग है, 10 रमज़ान पहले गुजर गए, पहले 11वें रमज़ान को नाबालिग से बालिग हुए हैं, अब अहकामात फ़र्ज हो गए हैं, तो पहले 10 की कज़ा वाजिब नहीं। क्यों? वो तो पहले नाबालिग था,
اب کیسے اس کے پہلے 10 روزے کیوں فرض ہوتے اس کے اوپر، تو یہ چیزیں معلوم ہوئیں۔ اور تیسری چیز یہ ہے کہ رمضان کس طرح فرض ہوتا ہے، تین طریقے۔ نمبر ایک، کوئی گواہی دے کہ میں نے رمضان کا چاند دیکھا ہے، یا خود دیکھ لے، دوسرا طریقہ۔ یا تیسرا یہ ہے کہ بادل ہوں، ابر آلود مطلع ہو، نہ دکھائی دے، تو کیا کرنا ہوتا ہے اس موقع پر؟ منع کیا گیا حدیث شریف میں، اگر مسئلہ، یہ مسئلہ صرف بیان کرنے کے لیے، آج کے زمانے میں ٹیکنالوجی جہاں چلی گئی ہے وہاں تو ہر چیز صاف واضح کلیئر ہو جاتی، ہاں مسئلہ یہ تھا کسی صورت میں معلوم نہیں ہوا کہ شعبان کے 29ویں تاریخ کو کہ چاند دکھائی دیا بھی ہے، نظر آیا بھی ہے، نہیں آیا۔ اگر مسئلہ یہ ہوتا ہے تو منع کیا گیا، اگلا دن یوم الشک مانا جاتا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اگر نظر نہیں آیا تو روزہ ہم نہیں رکھ سکتے، اور اگر نظر آ گیا ہے تو رمضان کا روزہ چھوٹ رہا ہے، تو شک پیدا ہو گیا، فرض اور نفل کے اندر آپس میں ملاوٹ ہو گئی تو منع کر دیا گیا۔ حالانکہ اس زمانے میں تو ہر چیز بالکل صاف ہو جاتی ہے، بادلوں کے آر پار بھی انسان ان اونچائیوں تک انسان پہنچ گیا ہے کہ تمام چیزوں کو وہ آسانی سے دیکھ لیتا ہے کہ کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا ہے۔ تو بہرحال یہ چیزیں اس آیت سے معلوم ہوئیں۔ اس کے بعد فرمایا وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، بیچ میں اپنے بندوں کو ایک تحفہ دیا اللہ تبارک و تعالی نے، روزے کا بیان چل رہا ہے، اچانک فرمایا اے اللہ کے نبی، جب آپ سے ہمارے بندے پوچھیں تو ان کو کہو کہ میں تو بڑا قریب ہوں۔ اجیب دعوت الدع، دعا کرنے والے کی دعا کو، اذا دعانی، جب وہ مجھے پکارتا ہے تو میں سنتا ہوں، میں قبول کرتا ہوں۔ فَلِيَسْتَجِيبُوا لِي، تو مجھے سے مانگو، وَلِيُؤْمِنُوا، مجھے پر ایمان رکھو، لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ، تاکہ تم ہدایت پا جاؤ، سیدھے راستے پر رہو۔ بعض مفسرین نے بیان کیا ہے اور اس آیت کے پس منظر میں کہ یہ آیت اس موقع پر نازل ہوئی، ایک دیہات کے رہنے والے اللہ کے نبی کے پاس آئے اور آ کر کے معلوم کیا کہ اللہ کے نبی، اگر ہمارا رب ہم سے قریب ہے تو ہم اس سے ذرا آہستہ سے مانگ لیں، دور ہے تو ذرا زور سے مانگ لیں۔ تو آیت نازل ہوئی، فرمایا ہم تو آپ سے بڑے قریب ہیں۔ تو اس آیت کے ذیل میں علماء یہ بھی فرماتے کہ دعا آہستہ سے مانگنی چاہیے، سکون اطمینان سے بالکل آہستہ آہستہ اللہ سے مانگنا چاہیے۔ اور ایک چیز یہ بھی معلوم ہوئی، ابن کثیر رحمہ اللہ نے اس چیز کو اپنی تفسیر کے اندر لکھا ہے کہ دراصل اس آیت کے اندر اشارہ اس بات پر ہے کہ ایمان والو، ابھی ہم نے روزے کا بیان کیا، اب ہم دعا کو اس لیے کہہ رہے ہیں کہ روزے کے بعد دعا قبول ہوتی ہے۔ اور اللہ کے نبی نے ایک جگہ یہ ارشاد فرمایا، ابو داؤد شریف کی ایک روایت ہے، للصائم عند فطره دعوة مستجابة، کہ روزے دار کے لیے جب وہ افطار کے لیے دسترخوان پر بیٹھتا ہے تو اس کی ایک دعا ضرور قبول ہوتی ہے، اس کی دعا ضرور قبول ہوتی ہے۔ گویا کہ اشارے میں اللہ نے یوں فرمایا، جب پورے دن بھوکا رہو، ہمارے نام پر روزہ رکھو، تو وہاں بیٹھ کر دعا مانگ لیا کرو، ہم بڑے قریب ہیں آپ کے، فَلِيَسْتَجِيبُوا لِي، ہمیں سے مانگو، لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ، تاکہ سیدھے راستے پر رہو۔ جو باتیں ان آیات کے ذیل میں ہمارے سامنے آئیں، دعا فرمائیں، اللہ تبارک و تعالی عمل کرنے کی توفیق مرحمت فرمائے۔